अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अच्छा, आज मैं आपको सिखाऊंगा कि इमेज का डीवीआर आपको कैसे रिपेयर करना है। आपने ये रहा इसका मॉडल नंबर XA6908NH। ठीक है, ये हमारे पास एक डीवीआर आया है रिपेयरिंग के लिए। तो पहले इसको चेक करते हैं कि ये क्या मसला दे रहा है। ये रहा इसका पावर एडाप्टर। लाइट भी आ गई, ऑन भी हो गया। अब इसका डिस्प्ले चेक करते हैं। ये रहा इसका VGA केबल स्क्रीन का, और थोड़ा इंतज़ार करते हैं कि डिस्प्ले शुरू हो जाए। ये लो, इसका डिस्प्ले आ गया। मगर अच्छा, तो इसका डिस्प्ले ऐसे आ रहा है। ये इसका डिस्प्ले है। तो इसको ठीक करने की कोशिश करते हैं कि ये ठीक हो जाए। ठीक है, ये ना है इसको अनप्लग कर दिया। ठीक छो जी, ठीक सही रहे जी, सही। ये सब में गई। अच्छा, सबसे पहले आपने बोर्ड का एग्ज़ाम करना है कि तो फिज़िकली कोई डैमेज तो नहीं है इसमें। मुझे तो फ़िलहाल कोई फिज़िकली डैमेज नज़र नहीं आ रहा है इसमें। तो अभी अच्छा, खबर है मगर अच्छा, अभी हमें इससे सॉफ्टवेयर ऐसी है ना, वो उठाते हैं। तो इसको हम फिर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करेंगे, इंशाल्लाह फिर आगे काम करेंगे। अच्छा, तो अभी इसमें IC लगाते हैं और इसको फ्रेमवेयर करते हैं।
Mustafa. अच्छा, ये सॉफ्टवेयर हो रही है आईसी को, तो ये जब कंप्लीट हो जाएगी तो फिर हम इसको बोर्ड पे वापस लगा देंगे, तो फिर चेक करेंगे क्या मसला आता है। तो ये हो गया, इसको निकालते हैं अभी। ये रहा आईसी, ठीक है। ये रहा आरेख से पोजीशन दे। अच्छा, अभी इसको चेक करेंगे कि आगे क्या ऑप्शन आता है। थोड़ा वेट कर ले कि आईसी तो ठंडी हो जाए। हाँ, डालो। अच्छा, बिस्मिल्लाह कहते हैं। ये लो, हो गया ऑन। ये वीजे केबल हो गया। अभी इंतज़ार करते हैं डिस्प्ले का कि क्या पोजीशन है डिस्प्ले का। ये लो जी, हमारा डिस्प्ले आ गया, ठीक है। अभी थोड़ा वेट करते हैं कि आगे चला जाए। ये लो, ये DVR हो गया, ओके। ये हमारा डिस्प्ले आ गया। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियोस। अगर मेरी वीडियो पसंद आती है आपको तो काइंडली ज़रूर मेरे चैनल सब्सक्राइब करें।